ओके। अब दोस्तों इसका अपन ऑयल पंप बिठा के लेते हैं। तो कुछ इस तरह का ऑयल पंप मैंने न्यू परचेस किया है इसका, जेन 1। तो इसको बिठाने के लिए सिंपली ऐसे करके इसको बिठाना होता है। पर उससे पहले अपने को एक चीज ध्यान रखनी है कि इसमें थोड़ा सा इंजन ऑयल अपन डाल के लेंगे, जिससे ये स्मूथली वर्क करे। तो ये अपन ने इसको लुब्रिकेट भी कर दिया है। अब इसको बिठाना है हमें। तो उससे पहले दोस्तों कुछ इस तरह के 2 डाउल होंगे, वो दोनों डाउल इजीली यहाँ पे फिट हो जाएंगे, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। तो ऐसे करके अपन इसको बिठा के लेते हैं। तो सिंपली इसको बिठाने के लिए बस इसको इसकी जगह रखना है और ये अपनी जगह ले लेगा।